एक्शन कंस्ट्रक्शन कैसा दिख रहा है? अभी हम बात कर रहे थे रियल्टी सेक्टर पे और इंफ्रा सेक्टर पे और ये सब पे काफी बुलिश हैं लोग। एक्शन कंस्ट्रक्शन कैसा दिख रहा है? एसीई स्टॉक अच्छा लग रहा है, काफी रनअप हो चुका है, एक नया फ्रेश लाइफ टाइम हाई भी बनाया है उसने पिछले कुछ दिनों में 887 का। अभी थोड़ा नीचे आया है 820 के लेवल पे। आई थिंक सो अगर 810 या 800 के लेवल के बीच में कहीं पे मिल जाता है तो एक फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। स्टॉप लॉस होगा 780 का और टारगेट होगा फ्रेश न्यू हाई बनाएगा ये 900 के ऊपर। ये है व्यू एक्शन कंस्ट्रक्शन पे।